बिना आवाज़ की हंसी हमारे फेफड़ों की कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए और उनमें ऑक्सीजन की एब्जॉर्प्शन क्षमता बढ़ाने के लिए बहुत ही कारगर यह योग क्रिया है। लंबा गहरा श्वास भरें। आवाज़ शुरू करें, जग्गा जी शुरू करें। लंबा गहरा श्वास भरें और पूरा श्वास दबाते हुए फेफड़ों को इस प्रकार से हंसते जाएं, हंसते जाएं, हंसते जाएं, लगातार हंसते जाएं। एक ही श्वास की क्रिया है। पूरा हंसते जाएं, हंसते जाएं, श्वास पूरा बाहर निकलता जाए लगातार। और जब श्वास पूरा बाहर निकल रहा है तो फिर से फेफड़े हमारे पिचक चुके हैं, उनको और ज़्यादा स्क्वीज़ करने के लिए नीचे की ओर झुकते जाएं, झुकते जाएं, पेट को अंदर खींचते जाएं, पूरा श्वास बाहर निकल जाए तो नॉर्मल श्वास लें, स्थिति में आ जाएं। हंसी हमारे फेफड़ों की क्षमता बढ़ाने के लिए, कैपेसिटी बढ़ाने के लिए और एब्जॉर्प्शन पावर को बढ़ाने के लिए बहुत ही कारगर क्रिया है योग क्रिया। धन्यवाद।